हेलो फ्रेंड्स, एडवांस ऑटो इलेक्ट्रिकल वर्क में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये है महिंद्रा जीतो। ठीक है, जीतो पावर प्लस। अभी हम इसमें देखेंगे, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। देख सकते हैं स्टार्टेड डिफेंडेड बोल के। अभी इतना मुझे इंग्लिश पढ़ने नहीं आता है। अभी हम क्रैंकिंग मार रहे हैं, यानी गाड़ी स्टार्ट हो नहीं रही है। इंजन तो घूम रही है, गाड़ी स्टार्ट हो नहीं रही है। ठीक है, अभी हम आई स्मार्ट की मदद से हम इसको रीसेट करेंगे। रीसेट करके गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद हम इसको रीजनरेशन प्रोसेस करेंगे। ठीक है, वो कैसे करना है वो आपको स्टेप बाई स्टेप बताता हूँ। सबसे पहले तो हमने इसका स्मार्ट यानी गरुड़ा लगवा लिया है। लगाने के बाद हम कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर लेके जाते हैं। आपको जैसा जैसा मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आपको करते जाना है। सबसे पहले तो आई स्मार्ट का सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेना है। ठीक है, जैसे जैसे इसमें दिख रहा है वैसे वैसे आप करना है। जो आपकी गाड़ी है अकॉर्डिंग वो गाड़ी के हिसाब से आपको करना है। अभी इसमें जाना है आपको महिंद्रा जीतो में। देख सकते हैं ये जीतो है। जीतो में आप चले गए। इसके बाद आपको जाना है EMS में, BS6 BS6 में चले गए। अभी आप देख सकते हैं, अभी हम इसको करेंगे कैंसिल या तो ओके करेंगे। ओके किए। अभी हम इसका जो DTC है वो हम इसको देखेंगे। अभी ये मेरा कनेक्टिंग होने में दिक्कत आ रही है। देख सकते हैं इतने सारे मेरे एरर कोड बन के आ रहे हैं। देख सकते हैं ये सारे कोड मेरे एरर बन के आ रहे हैं। तो अभी मेरी गाड़ी कंप्लीट बन पड़ी है। वो क्यों बन पड़ी है? इसका यूरिया पूरा बिल्कुल ख़त्म हो गया था। कस्टमर ने इसका यूरिया डाला और डालने के बाद गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही है। अभी हम इसको पूरा रीसेट मारेंगे। रीसेट मार के हम गाड़ी को स्टार्ट तो पहले कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, रीजनरेशन प्रोसेस करेंगे। रीजनरेशन तो अभी होएगा नहीं, क्योंकि अपन को पहले गाड़ी स्टार्ट करनी है। अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे। जो अपने कोड आ रहे हैं उसको ऑल कंपोनेंट में रीसेट करके हम इसको करेंगे। ठीक है, आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं करता जाऊँगा वैसे वैसे आप करो। जीतो आपकी गाड़ी है तो ठीक है, दूसरी गाड़ी है तो दूसरी जो आपकी गाड़ी है बोलेरो है, बोलेरो में जाके आपको करना पड़ेगा। मगर सबका फंक्शन वही होता है, मगर आपको गाड़ी सेलेक्ट करनी पड़ती है अलग अलग हिसाब से। अभी अपने टेक्नीशियन कर रहे हैं काम। थोड़ा कनेक्टिंग में दिक्कत आ रही है, थोड़ा स्लो हो रहा है। इसकी वजह से मैं इसको बंद करके दोबारा हम इसको चालू करता हूँ। देखेंगे, रुको, वेट करेंगे। हाँ, बंद कर दिया, दोबारा मैं चालू कर दिया। थोड़ा वीडियो को स्टॉप करना पड़ा। ये इतने सारे कोड एरर कोड बन के आ रहे हैं। देख सकते हैं जैसा जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा वैसा आप करेंगे तो आपकी गाड़ी हो जाएगी रिजल्व, गाड़ी हो जाएगी स्टार्ट। स्टार्ट होने के बाद आपको जो एरर कोड आ रही है उसके ऊपर काम किया जाएगा। कंप्लीट अभी गाड़ी बंद पड़ी है। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। और साथ ही साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लें, ताकि जितने भी मेरे ऐसे आपको वीडियो आएंगे वो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल पाए और इस वीडियो को आप देख पाए। ठीक है, और जो भी भाई को मेरा वीडियो शेयर करना है बिंदास दिल खोल के शेयर करें। देख सकते हैं जैसा अभी मेरा राउंडरिंग इस रनिंग बोल के बता रहा है, क्योंकि मेरे को इतना पढ़ने का आता नहीं है। अभी मेरा हो रहा है सारा कुछ मेरा। अभी थोड़ा सिस्टम स्लो के कारण ये बैक आ जा रहा है। अभी हम इसको करेंगे। देखो, अभी हम इसको क्या करेंगे, ऑल रीसेट करेंगे। देख सकते हैं इधर जितने भी इसमें कंपोनेंट लगे हैं, जो भी इसमें है वो सारा का सारा हम इसको रीसेट करेंगे। सारा कुछ रीसेट हो चुका है फ्रेंड्स। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, गाड़ी को अभी वो DTC क्लियर करेंगे। DTC क्लियर करके गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। देखते हैं गाड़ी भी स्टार्ट हो गई है अपनी। ठीक है, रेस भी कर रहा हूँ मैं बढ़िया सा। अभी इसमें बता रहा 50 किलोमीटर चलेगी और गाड़ी बंद पड़ जाएगी कंप्लीट। अभी हम इसको करेंगे रीजनरेशन प्रोसेस में अभी मैं लेके आ गया हूँ। अभी हम गाड़ी को इसमें बता रहा है इतना टेम्परेचर होना चाहिए, इतनी गाड़ी आपकी रेस होनी चाहिए, सारा कुछ में बता रहा है। अभी ये कंडीशन पे हम लेके आएंगे। लेके आने के बाद ऑटोमेटिक इसका जो है वो शुरू हो जाएगा, रीजनरेशन प्रोसेस हो जाएगा। देख सकते हैं अभी मेरा रनिंग शुरू हो गई है। देख सकते हैं हाइडलिंग ज़्यादा हो चुकी है। अभी मेरा रनिंग हो चुका है, रीजनरेशन प्रोसेस में आ चुका है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।